Okay, let me explain one more thing. Here we have proven that change in an organization is brought through projects. This is a very general statement I have made, and I would like to explain this statement a bit more. It is not only the project through which the project change comes into the organization. It is basically a whole discipline around project management. Now, PMBOK guide only talks about the management of our project. What we are talking about is bringing change into an organization, and that could be done through multiple projects. PMBOK guide does not talk about managing multiple projects. So basically speaking, I cannot relate project management directly with organizational change, because that is not one project which is responsible for bringing this change into the organization. There could be multiple projects. Some projects are mega projects, some projects are small projects. So this is the management of so many projects in an organization, which is ultimately yielding the desired change. And then there is a concept of program management. We need to understand what a program really is. Is it a big project? Is it a kind of a mega project? What is a program? So I would rather like to ask you what you think a program is. I'll go first. As I was saying, to me, a program consists a lot of can consist of projects which are related, and I'll give you an example of the work I do. Okay. So the program I manage is called the Human Rights and Democracy Program. Within this program, we have 8 different themes. Mm-hmm. This may we have women rights. We have prevention of violence against women. Then we have democratic governance. Then we have migration. Although in key objectives, they are different. Isme the methodology we use is also different in different projects. But we know that if we club them together and manage them in that way, it would be easier for us to manage them rather than managing them separately. So there is an element for some, there is some commonality in these projects, so we can group them under a program. Okay, very good. And what about you, Babar? Maybe same here, ke number of projects supervised by one manager like this, or one office, one PMO, and there are several projects. So it's called program management. Masla ye hai bhai ke isme main thoda sa differ aapse ye karunga. Program does not mean to have more than one project put together. Unhone ek lafaz istemal kiya tha Khayam ne, aur wo tha interrelated. Inka aapas mein rishta hona zaruri hai. इन प्रोजेक्ट का कोई आपस में ताल्लुक होना जरूरी है. जो उन्होंने एग्जांपल भी दी, उन्होंने कहा जी मेरे पास एक इनिशिएटिव है, प्रोग्राम इज अ इनिशिएटिव. उस इनिशिएटिव प्रोग्राम की अपनी स्ट्रेटजी होती है. उन्होंने कहा जी वुमेन राइट और फलाना ये उसकी डिफरेंट स्ट्रेटजीज है, ये प्रोग्राम की स्ट्रेटजीज है. आई एम नॉट टॉकिंग अबाउट द ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रेटजी. ऑर्गेनाइजेशन ने अपनी स्ट्रेटजी का एक टुकड़ा प्रोग्राम को दिया कि भाई ये वाला ये हिस्सा तुम संभालो. कोई प्रोडक्ट नहीं दिया बनाने. प्रोग्राम डज नॉट क्रिएट अ प्रोडक्ट. प्रोग्राम को एक मकसद दे दिया जाता है, भाई इस मकसद को अचीव करो. प्रोग्राम मैनेजर फिर उसको स्ट्रेटेजाइज करता है, और स्ट्रेटेजाइज करके एक या एक से ज्यादा ऑब्जेक्टिव्स या स्ट्रेटजीज अपने डिफाइन करता है, और उनका भी कोई डिलीवरेबल नहीं होता. वो जो स्ट्रेटजीज हैं उनको ट्रांसलेट करता है प्रोजेक्ट में, और हर प्रोजेक्ट जो है उसका तो डिलीवरेबल होगा. आप कहते हैं, मिसाल मैं आपको सिंपल से देता हूं, कि आप कहते हैं जी ये प्रोग्राम इज टू इंक्रीज द एजुकेशन लेवल ऑफ दिस रीजन फ्रॉम लेवल एक्स टू लेवल वाई. वही करंट स्टेट और फ्यूचर स्टेट, कि पहले इसका जनाब तालीमी मेयार ये है और इसको हम यहां तक पहुंचाना चाहते हैं. वो स्पेसिफिक डिफाइन करना पड़ेगा कहां से कहां तक पहुंचाना चाहते हैं.
ये आपको जनाब प्रोग्राम मैनेजर बना दिया, आपको कहा ये एरिया ले लो और ये तुमने करना है, 5 साल तुम्हें देनी है, जो मर्जी करो. नाउ यू आर अ प्रोग्राम मैनेजर, यू विल थिंक, यू विल स्ट्रेटेजाइज कि अच्छा मुझे ये करने के लिए, किस मेयार पे पूरा उतरने के लिए मुझे जनाब इस वक्त करंटली इतने स्कूल हैं, स्कूल इतने बढ़ा देने चाहिए, यूनिवर्सिटियां इतनी बना देनी चाहिए, फलाना काम ये, फिर ये उसका प्रमोशन, वट एवर यू नीड टू डू, वो सारी चीजें आप स्ट्रेटेजाइज करेंगे और उनको अलग अलग प्रोजेक्ट्स के तौर पर शुरू करेंगे. और हर प्रोजेक्ट का अगर मैं स्कूल बनाता हूँ तो स्कूल बनेगा, स्कूल उसका डिलीवरेबल होगा, कॉलेज है तो कॉलेज उसका डिलीवरेबल होगा, तो उन सब के डिलीवरेबल का बेनिफिट होगा, हर प्रोजेक्ट से कुछ बेनिफिट यील्ड होगा, वो सारे बेनिफिट इकट्ठे होके अल्टीमेटली मेरे प्रोग्राम के बेनिफिट को रियलाइज करेंगे. और तालीमी मेयार में 5 साल बाद अगर वो दिखा दिया मैंने अचीव करके, तो मेरा प्रोग्राम सक्सेसफुल होगा. लेकिन मेरे प्रोजेक्ट जो है वो उससे पहले सक्सेसफुल हो चुके होंगे. प्रोजेक्ट का ताजी के स्कूल बनाना है, जब स्कूल बन गया तो प्रोजेक्ट तो मुकम्मल हो गया, फिर प्रोजेक्ट के बेनिफिट स्कूल के बनने के बाद तक आते रहेंगे. प्रोजेक्ट तो बन गया था पहले साल में, लेकिन दूसरे तीसरे साल में प्रोजेक्ट के बेनिफिट आना शुरू हो गए. वो बेनिफिट प्रोग्राम ने उन बेनिफिट्स को भी मैनेज करना है. जो प्रोडक्ट वो बना के देखे गए थे प्रोजेक्ट, उसको चलाना भी इसने, मतलब प्रोग्राम उसके प्रोडक्ट को चलाता भी है, उसको मैनेज भी करता है, उसको रन भी करता है, ऑपरेट भी करता है, और अल्टीमेटली अपने टाइम पीरियड के अंदर वो बेनिफिट रियलाइज करके वो ऑर्गेनाइजेशन को वापस करता है. इट डज नॉट डिलीवर द डिलीवरेबल्स, प्रोग्राम नेवर डिलीवर्स द डिलीवरेबल, प्रोग्राम बेनिफिट रियलाइज करता है, जबकि प्रोजेक्ट्स डिलीवर द डिलीवरेबल. अब ये बात समझ आ गई ना? जी जी. अच्छा, अब यहां एक इंपॉर्टेंट चीज और भी है. कुछ लोगों का ये ख्याल है कि अगर कोई प्रोजेक्ट मेगा प्रोजेक्ट हो जाए, बड़ा प्रोजेक्ट हो जाए, ह्यूज प्रोजेक्ट हो जाए, तो वो प्रोग्राम बन जाता है. गलत ख्याल है वो, इसलिए कि मतलब मैं इससे डिसएग्री इसलिए नहीं करूंगा कि अगर आप अपने इतनी बड़ा आपका चीज है, इतना बड़ा आपका प्रोजेक्ट है जो आपसे संभाला नहीं जाता, आप उसको रिफ्रेस करके उसके बेनिफिट डिजाइन कर लेते हैं, स्ट्रेटेजी बना लेते हैं और उसके नीचे प्रोग्राम प्रोजेक्ट डिफाइन कर देते हैं, तो शायद वो प्रोग्राम की डेफिनेशन पे पूरा उतर जाए. लेकिन एज सच अगर मैंने से एक हाउसिंग कॉलोनी बनानी है, तो हाउसिंग कॉलोनी एक डिलीवरेबल है. अगर मेरा मकसद हाउसिंग कॉलोनी बनाना है, तो हाउसिंग कॉलोनी जितनी ही बड़ी क्यों ना हो जाए, रहेगी तो वो प्रोडक्ट ही ना, वो बेनिफिट तो नहीं बनेगी. उसका बेनिफिट जो है वो बात की बात है, लेकिन बेसिकली यू आर टारगेटिंग एट क्रिएटिंग हाउसिंग सोसाइटी. So that is a project, that is a mega project, that is a huge project, but that is still not a program. हाँ, अलबत्ता उस प्रोग्राम के बेनिफिट को रिलेट, मिसाल के तौर पे मेरे हिसाब से अगर कॉलोनी की ही बात करनी है, तो कॉलोनी के बन जाना, बनाने के बाद उसको चलाना, उसको सक्सेसफुल करना, और सक्सेसफुल करके खास रिजल्ट्स जो अचीव करने थे, वो बेनिफिट आप हासिल करके देके जाए ऑर्गेनाइजेशन को, तो ये होगा प्रोग्राम. बात समझ आई जी? सही जी, वेल क्लियर. अच्छा, यहीं पर एक और भी बात समझ लेते हैं कि अगर प्रोग्राम की हमें समझ आ गई है, तो लेट अस सी व्हाट द पोर्टफोलियो इज. आप एक अच्छी ऑर्गेनाइजेशन से ताल्लुक रखते हैं, जहां पे पहली बात है कि चेंज की सेंस मौजूद है लोगों में. आर पीपल रेडी टू एक्सेप्ट द चेंज? प्रॉब्लम यही है कि बड़ी ऑर्गेनाइजेशन में लोग चेंज को रेजिस्ट करते हैं, दे डोंट लाइक चेंज, वो आने ही नहीं देना चाहते. आप अपनी कंट्री की हालत देख लीजिए, आप इधर वो कोई बात करता है जी ये चेंज करेंगे, वो कहते हैं डैम नहीं हम बनने देंगे, हम फलानी चीज नहीं करने देंगे, मतलब दे रेजिस्ट चेंज. अब मसला ये है कि जो रेजिस्ट चेंज हो रही है, इससे तो कभी भी कुछ नहीं हो सकेगा. तो अच्छी ऑर्गेनाइजेशन जब ये रियलाइज कर लेती है कि चेंज इज द ओनली कॉन्स्टेंट, चेंज के अलावा सब बदल जाएगा, सिर्फ चेंज जो है वो होती रहेगी, बाकी जो आज है वो कल नहीं होगा, चेंज हमेशा होती रहेगी. चेंज इज द ओनली कॉन्स्टेंट. जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन मुकम्मल तौर पे इससे एग्री कर जाती है, तो आप देखेंगे कि आपकी ऑर्गेनाइजेशन में नंबर ऑफ प्रोजेक्ट्स, नंबर ऑफ प्रोग्राम्स किस तरह से ग्रो करते हैं, मशरूम ग्रोथ हो जाएगी.
इतने प्रोजेक्ट इतने प्रोग्राम हर कोई उसकी बेहतरी के लिए ऑर्गेनाइजेशन की बेहतरी के लिए कोई ना कोई चीज डिलीवरेबल बना रहा है और आपकी ऑर्गेनाइजेशन जो है वो दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की करेगी। मगर अगर आपकी ऑर्गेनाइजेशन में इतने प्रोजेक्ट्स और इतने प्रोग्राम्स एग्जिस्ट करते हैं, जी बाबर एक मिनट रहा, मैंने आपका देखा नहीं था, जी बोलिए। अच्छा सर, ऐसा है कि क्या ऐसा पॉसिबल हो सकता है कि एक प्रोजेक्ट के अंदर मजीद प्रोजेक्ट्स हों? जी बिल्कुल हो सकता है। प्रोजेक्ट के अंदर मेगा प्रोजेक्ट है उसके अंदर सब प्रोजेक्ट होंगे, उसके अंदर सब सब प्रोजेक्ट भी हो सकते हैं। जितना बड़ा प्रोजेक्ट हो उसको उसको हमें बाइफरकेट करना पड़ेगा, कॉम्प्लेक्सिटी बहुत। अच्छा, अब अगर ऐसा है तो हम प्रोजेक्ट को फिर प्रोजेक्ट ही बोलेंगे, इसे प्रोग्राम नहीं बोलेंगे, क्योंकि ये भी प्रोजेक्ट है। इसके अंदर स्मॉल प्रोजेक्ट्स हैं लाइक इलेक्ट्रोमैकेनिकल के हो गए, प्रोटेक्शन, सिविल, इलेक्ट्रिकल सारे। मेरा ये पॉइंट है कि हम हर चीज को प्रोग्राम बना देते हैं और कभी कभी प्रोग्राम को प्रोजेक्ट कह रहे होते हैं, बड़ी कंफ्यूजन है। तो ये बड़ा वजाहत के साथ हमें ये देखना है। लेकिन मैं इस बात से भी एग्री कर रहा हूँ कि जब बहुत बड़ा प्रोजेक्ट होता है तो प्रोजेक्ट और प्रोग्राम के दरमियान डिफरेंशिएट करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, क्योंकि जितना बड़ा प्रोजेक्ट होगा उतना वेग स्कोप होगा। जब वेग स्कोप होगा तो वो प्रोग्राम की तरह ही लगेगा, बेनिफिट ही नजर आएगा उसमें से। आप अगर ऐसी सिचुएशन है, अगर बहुत बड़ा प्रोजेक्ट है तो आप उसको कन्वर्ट कर लीजिए प्रोग्राम की शक्ल में और देखें उससे बेनिफिट्स को आप रियलाइज करते हैं या नहीं कर सकते। अगर तो हार्ड कोर प्रोडक्ट ही बनाना होगा तो वो कभी भी प्रोग्राम की शक्ल अख्तियार नहीं कर सकेगा, लेकिन अगर बेनिफिट रियलाइजेशन उसमें शामिल होगी तो वो प्रोग्राम बन जाएगा। अच्छा, अब मैं बात ये कर रहा था कि जब आपकी ऑर्गेनाइजेशन इतनी चेंज ओरिएंटेड है और इतने सारे प्रोजेक्ट और प्रोग्राम चला रही है, तो भाई इस ऑर्गेनाइजेशन की टॉप मैनेजमेंट जो स्ट्रेटजी को देख रही है, जो ऑर्गेनाइजेशन की एग्जीक्यूटिव कमेटी है, वो इन सारे प्रोजेक्ट्स और इन सारे प्रोग्राम्स का बंदोबस्त कैसे करती है? हर प्रोजेक्ट का प्रोजेक्ट मैनेजर है, हर प्रोग्राम का प्रोग्राम मैनेजर है, वो तो है, लेकिन भाई ये तो 150 प्रोजेक्ट और प्रोग्राम चल रहे हैं, इनका करेक्टिव रिजल्ट कौन उठाएगा एंड हु विल लुक आफ्टर हाउ दे आर परफॉर्मिंग एंड बिहेविंग? इन सारों का हिसाब किताब रखने के लिए और ये देखने के लिए कि जो फंडिंग और इन्वेस्टमेंट है वो प्रोजेक्ट्स और प्रोग्राम्स के ऊपर सही सही लग रही है कि नहीं लग रही, और कौन से नए प्रोजेक्ट्स और प्रोग्राम्स को शुरू करने की जरूरत है, किसको बंद करने की जरूरत है, इसके फैसला करने के लिए एक अलग बॉडी बनती है, एक अलग पूरा डिसिप्लिन है और उसे कहते हैं पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। पोर्टफोलियो मैनेजमेंट बहुत हाई लेवल की चीज है, स्ट्रेटेजिक लेवल की चीज है, ऑर्गेनाइजेशन के लेवल की चीज है, ये माइक्रो मैनेजमेंट नहीं करता। कोई अगर ये समझे कि पोर्टफोलियो मैनेजर वो जनाब प्रोजेक्ट के अंदर घुसा हुआ है, तुमने ये क्यों नहीं किया, वो क्यों नहीं किया, प्रोजेक्ट और प्रोग्राम के अंदरूनी मामलों में वो दखल अंदाजी नहीं करता, होता वो सीनियर है प्रोजेक्ट से भी और प्रोग्राम से भी, और सारे प्रोजेक्ट और प्रोग्राम उसके अंडर ही आते हैं, लेकिन वो उनको माइक्रो मैनेज नहीं करता। माइक्रो मैनेज करने के लिए प्रोजेक्ट और प्रोग्राम मैनेजर मौजूद जो है अपना अपना काम करने के लिए, और जो प्रोग्राम मैनेजर है वो सिर्फ ये देखता है कि ये जो कुछ चल रहा है इसकी फाइनेंशियल जो इन्वेस्टमेंट डिस्ट्रीब्यूशन है वो सही है, और जो फवायद इनसे मिल रहे हैं क्या वही फवायद हमारी ऑर्गेनाइजेशन की स्ट्रेटजी से अलाइनमेंट में है। अगर उनको ये लगे कि कोई प्रोजेक्ट अपना प्रॉमिस्ड वादा पूरा नहीं कर रहा तो उस प्रोजेक्ट को किल करने की सजेशन भी यही देगा, वो किसी भी प्रोजेक्ट को खत्म करने का कह सकता है, किसी नए प्रोजेक्ट को शुरू करने का कह सकता है, नए प्रोजेक्ट की फिजिबिलिटीज कर सकता है, उनके बिजनेस केस बना सकता है, मतलब ये इन और आउट होने वाले प्रोजेक्ट्स और प्रोग्राम्स का ओवरऑल हिसाब किताब और ख्याल रखता है, दिस इज कॉल्ड पोर्टफोलियो मैनेजमेंट। जी जनाब, ये बात समझ आई पोर्टफोलियो के हवाले से? जी जी यस, वंडरफुल। अब चूंकि ये पीएमबीओके में इसको ज्यादा एड्रेस नहीं किया गया तो मैं इसको और ज्यादा एक्सप्लेन नहीं करता। एक और एस्पेक्ट जो पीएमबीओके ने खासतौर पे यहां मेंशन की है वो है जी बिजनेस एनालिसिस की। मैं उसकी तरफ आता हूं, पहले हम देखें बिजनेस वैल्यू क्या होती है। प्रोजेक्ट्स जो है, अभी जैसे पिछली स्लाइड में भी हमने देखा कि हम जब करंट स्टेट से फ्यूचर स्टेट की तरफ जाते हैं तो भाई कोई फायदे के लिए जाते हैं, हम ही तो नहीं जाते ना, कि हमें शौक है चेंज करने का, इसलिए तो नहीं हम कर रहे चेंज, हमें उससे कोई फायदा मिलना है, हमें कोई बिजनेस वैल्यू मिलनी है। बिजनेस वैल्यू क्या है, इसको भी एक नजर डिसाइड कर लीजिए कि बिजनेस वैल्यू क्या है।
मैं एक बड़ा एक आपको मटेरियलिस्टिक अप्रोच से बताता हूँ कि मेरा एक बिजनेस है, मैं आज उस बिजनेस का जब हिसाब किताब करता हूँ तो मैं कहता हूँ जी इसकी एसेट वैल्यू जो है वो $2 million है। आप इसकी एसेट वैल्यू जो $2 million है, आइंदा फ्यूचर में इसे बढ़ाना चाहेंगे या घटाना चाहेंगे? डेफिनेटली बढ़ाना चाहेंगे। अगर आप उसे नहीं बढ़ाते तो फिर ये फिर आप तो करंट स्टेट में पड़े हुए, फ्यूचर स्टेट में तो जा ही नहीं रहे। इसका मतलब है आपका विजन ही कुछ नहीं है, आप आगे बढ़ ही नहीं रहे, आप प्रोग्रेस कर ही नहीं रहे। इसका मतलब है कि मैं हमेशा अपनी बिजनेस वैल्यू को बढ़ाना चाहता हूँ और बिजनेस वैल्यू को बढ़ाने के लिए मैं कुछ ख्वाब देखता हूँ। 2 million है या 20 million हो जाए, ये मेरा ख्वाब है, ये मेरा विजन है। फिर उस विजन की अचीवमेंट के लिए मैं कहता हूँ कि मुझे क्या स्ट्रेटजीज अडॉप्ट करनी पड़ेंगी और किस तरह से किन डायरेक्शंस में प्रोग्रेस करनी पड़ेगी। फिर उन डायरेक्शंस में मैं डिफरेंट प्रोजेक्ट्स को शुरू करता हूँ, प्रोग्राम्स को शुरू करता हूँ और उनके तहत एक चीज और बताता चलूं कि एक तो प्रोग्राम्स है ना, और प्रोग्राम्स में इंटर रिलेटेड प्रोजेक्ट्स मौजूद है, लेकिन इसके अलावा कुछ प्रोजेक्ट्स भी होते हैं जो किसी प्रोग्राम का हिस्सा नहीं होते और वो डायरेक्टली डिलीवरेबल डिलीवर कर रहे होते हैं। इसका मतलब यह है कि इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स भी चल रहे हैं और प्रोग्राम्स भी चल रहे हैं। जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनके तो अपने प्रोजेक्ट्स हैं और वो अपने प्रोजेक्ट का जिम्मेदार वो प्रोग्राम मैनेजर ही है, लेकिन जो इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं और जो प्रोग्राम्स चल रहे हैं उनका हिसाब किताब पोर्टफोलियो मैनेजर रखता है और उनकी किस्मतों के फैसले वो करता है। पोर्टफोलियो मैनेजर प्रोग्राम मैनेजर को ये नहीं कह सकता कि तुम अपना फलाने वाला प्रोजेक्ट बंद कर दो, ये वो नहीं कर सकता, क्योंकि प्रोग्राम मैनेजर ने उस प्रोजेक्ट को खुद जन्म दिया है, पोर्टफोलियो मैनेजर ने जन्म नहीं दिया। पोर्टफोलियो मैनेजर ने प्रोग्राम मैनेजर को जन्म प्रोग्राम को जन्म दिया है, वो प्रोग्राम को खत्म कर सकता है मगर वो प्रोग्राम को ये नहीं कह सकता कि तुम अपने अंदर ये प्रोजेक्ट चलाओ और ये ना चलाओ। लेकिन जो इंडिपेंडेंट प्रोजेक्ट्स हैं उनको खत्म करने का वो मजाज है, या नए प्रोजेक्ट्स को इंट्रोड्यूस करने का भी वो मजाज है। तो जनाब बिजनेस वैल्यू जब मैंने क्रिएट करनी है तो उसके लिए मुझे क्वांटिफाइबल बेनिफिट्स मिलने चाहिए, उसके लिए मुझे बिजनेस एंडेवर करनी पड़ेगी। अब इस बात का ख्याल कौन रखता है? एक तो एस्पेक्ट होगी ना पोर्टफोलियो वाली जो एस्पेक्ट है वो स्पेसिफिक टू प्रोजेक्ट एंड प्रोग्राम मैनेजमेंट है। प्रोजेक्ट और प्रोग्राम की जितने भी चल रहे हैं उनकी मैनेजमेंट का हिसाब किताब पोर्टफोलियो रखता है, लेकिन ओवरऑल बिजनेस से लिंकेज जो चीज बनाती है वो ये नहीं है। बिजनेस वैल्यू को दरअसल जो चीज देख रही होती है उसको कहते हैं बिजनेस एनालिसिस। बिजनेस एनालिसिस का डिसिप्लिन जो है वो प्रोजेक्ट मैनेजर तो मैनेजमेंट तो नहीं है, लेकिन प्रोजेक्ट मैनेजमेंट से बहुत क्लोजली एसोसिएटेड है, क्योंकि स्ट्रेटजी लेवल के ऊपर जो लोग एग्जीक्यूटिव कमेटी को सजेस्ट करते हैं सर ये काम ऐसे होना चाहिए, फलानी चीजों की विजन बनाने में हेल्प करते हैं, स्ट्रेटजीज बनाने में हेल्प करते हैं, नए आइडियाज लेके आते हैं, उन आइडियाज को एक्सप्लोर करते हैं, उनकी बिजनेस केसेस बनाते हैं, उनको प्रेजेंट करते हैं, कस्टमर के साथ बात करते हैं, कॉन्ट्रैक्ट्स अवार्ड होते हैं, उनको कॉन्ट्रैक्ट्स को निगोशिएट करते हैं और फिर उनको प्रोजेक्ट्स की शक्ल में कन्वर्ट करके प्रोजेक्ट मैनेजर्स को असाइन करते हैं। ये है बिजनेस एनालिस्ट लोग। और प्रोजेक्ट जब अपना मकसद या प्रोग्राम जब अपना मकसद अचीव कर लेता है उसके बाद फिर वो सारी चीजें वापस बिजनेस एनालिस्ट के पास आ जाती है और बिजनेस एनालिस्ट उस ड्रीम को जिसको लेके वो चला था उसको आखिर तक लेके जाता है। तो बिजनेस एनालिसिस एक पैरेलल फील्ड है प्रोजेक्ट मैनेजमेंट के और इसका जो एक्सपेंस है वो बहुत बड़ा है, वो प्रोजेक्ट के शुरू होने से पहले शुरू होता है और उसके खत्म होने के बहुत बाद तक चलता रहता है। बेनिफिट जो हम इसमें लेना चाह रहे हैं जो वैल्यू बढ़ाने के लिए बिजनेस एंडेवर के थ्रू में भी वो टेंजिबल भी हो सकता है, इनटेंजिबल भी हो सकता है या दोनों किस्म का हो सकता है। बिजनेस एनालिसिस में बिजनेस वैल्यू को फोकस किया जाता है, लेकिन आप जब बिजनेस एनालिसिस की बात है बिजनेस वैल्यू, लेकिन जब मैं प्रोजेक्ट्स की बात कर स्ट्रेटजीज की बात कर रहा था तो स्ट्रेटजी में मेरे लिए प्राइम कुछ और था, वहां पे स्ट्रेटजी की अलाइनमेंट और विजन था, यहाँ पे पैसा रिटर्न
मैंने अभी पैसों की बात की ना कि 2 मिलियन को 20 मिलियन बनाना है, मैं अब रिटर्न की मैं बात कर रहा हूं। तो बिजनेस वैल्यू कैसे बढ़ानी है, ये बिजनेस एनालिस्ट का काम है, और स्ट्रेटजी वो स्ट्रेटजिस्ट का काम है। तो स्ट्रेटजिस्ट और बिजनेस एनालिस्ट मिलजुल के काम करते हैं। पोर्टफोलियो इज मोर ऑफ अ स्ट्रेटजिस्ट, पोर्टफोलियो स्ट्रेटजी के साथ कॉन्टेक्ट करता है, बिजनेस वैल्यू वाला एक और फाइनेंशियल पॉइंट ऑफ व्यू से उससे चीजों को देख रहा होता है। इन द फॉर्म ऑफ एलिमेंट सच एज टाइम, मनी, गुड्स आर इनटेंजिबल इन रिटर्न फॉर समथिंग एक्सचेंज्ड। तो हम अगर इसको समझना चाहते हैं और मजीद, तो मुझे बिजनेस वैल्यू, बिजनेस एनालिसिस की ये स्टैंडर्ड्स आप देख सकते हैं। बिजनेस एनालिसिस का पहले एक प्रैक्टिशनर गाइड थी, अब उसको उन्होंने कन्वर्ट करके बाकायदा एक पीएमआई गाइड टू बिजनेस एनालिसिस बना दी है पीएमआई ने, और इस बिजनेस इसकी एक सर्टिफिकेशन भी है प्रोफेशनल बिजनेस एनालिस्ट, आप चाहें तो वो भी कर सकते हैं, वो भी पीएम उसकी भी मतलब डिफिकल्टी लेवल और स्टेटस जो है, हार्ड डिफिकल्टी लेवल भी और उसकी जो स्टेटस है वो भी पीएमपी के बराबर है। तो बिजनेस एनालिसिस जो है वो एनालिस्ट का और प्रोजेक्ट मैनेजर का ताल्लुक काफी देर तक साथ चलता है, मतलब यू कह लीजिए कि थ्रू आउट द प्रोजेक्ट जब प्रोजेक्ट मैनेजर अपना काम कर रहा होता है, बिजनेस एनालिस्ट के साथ उसकी कॉन्स्टेंट कोऑर्डिनेशन होती है, क्योंकि कस्टमर के साथ जो ताल्लुक है वो बिजनेस एनालिस्ट का होता है। कस्टमर के साथ डीलिंग तो उसी ने की हुई है ना पहले, और डिलीवर भी जब होगा तो उसको जो क्या कहते हैं डील हुई करेगा। तो बिजनेस एनालिस्ट का ये ताल्लुक हमारे साथ बनता है।